किसी जंगल में एक रानो चिड़िया रहती थी। उसे खाना बनाना नहीं आता था, इसलिए जब भी वो खाना बनाया करती थी तो उसकी सास और उसका पति खाना खाकर हमेशा ही उसे ताने दिया करते थे। हे भगवान, कितनी मनहूस बहू मिली है। अरे इसे तो खाना बनाना ही नहीं आता, जब देखो तब बस अनाज की बर्बादी करती रहती है। हाँ माँ, आप बिल्कुल सही कह रही हो। अरे हमारी शादी को कितने साल हो गए पर अभी भी इसे अच्छी तरह से खाना बनाना नहीं आया। माँ, लगता है जिंदगी भर हमें ऐसे ही बेकार खाना ही खाना पड़ेगा। माँ जी, आप परेशान ना हो, मैं जल्द अच्छा खाना बनाना सीख लूंगी। माँ जी, मैं क्या करूँ? मैं जब भी अच्छा खाना बनाने की कोशिश करती हूँ मुझसे कुछ ना कुछ गलती हो ही जाती है। पर सासू माँ, मैं बाकी के काम तो अच्छे से करती हूँ ना। अरे काम तो सब करते हैं, मगर एक बात मेरी कान खोल कर तू सुन ले। जल्दी से जल्दी खाना अच्छी तरह से बनाना सीख ले, वरना एक दिन तुझे मैं अपने घर से बाहर निकाल दूंगी। अगले दिन रानो चिड़िया की सास की सहेली गोरी कौवी उससे मिलने आती है। रानो चिड़िया सभी के लिए खाना बनाती है। अरे लाडो, ये तुमने अपने बेटी की कैसी निखट्टू चिड़िया से शादी करवा दी। अरे इसके पंख में तो जरा भी स्वाद नहीं है, बिल्कुल ही बेस्वाद खाना बनाया है इसने। अरे गोरी कौवी, पता नहीं ये सब कैसे हो गया। अरे ये बेकार और बेवकूफ चिड़िया मेरे बेटे के गले पड़ गई। अब तो मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। अरे लाडो, मेरी मान तू अपनी बेटी की दूसरी शादी करा दे, जिसे अच्छी तरह से पकवान बनाना आता हो, और इस चिड़िया को धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दे। हाँ हाँ सहेली, ये आइडिया तो बिल्कुल ठीक है। मैं ना अपने बेटे की दूसरी शादी करवा देती हूँ। और फिर रानो चिड़िया की सास अपनी सहेली गोरी कौवी के साथ मिलकर रानो चिड़िया को खूब मारती है। पति जी, मुझे बचाओ, सासू माँ और उनकी सहेली मुझे मार रही है। मगर रानो चिड़िया का पति उसकी एक नहीं सुनता। उसके बाद उसकी सास और उसकी सहेली रानो चिड़िया को धक्के मारकर घर से बाहर निकाल देते हैं। रानो चिड़िया अब बिल्कुल बेघर हो चुकी थी। रानो वहाँ से उड़ती हुई जंगल में एक पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगती है। तभी रानो को रोता हुआ देखकर वहाँ एक तांत्रिक आता है और उससे पूछता है, क्या हुआ प्यारी चिड़िया, तुम रो क्यों रही हो? अगर तुम्हें कोई परेशानी हो तो बताओ मुझे, शायद मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकूं। इस तरह रोने से परेशानी हल नहीं होती। तांत्रिक की बात सुनकर रानो चिड़िया उसे अपनी सारी आपबीती बताती है। अच्छा चिड़िया, तुम्हारी सास ने तुम्हारे साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। चलो कोई बात नहीं, तुम घबराओ मत, मैं हूं ना। मैं अपनी विद्या शक्ति से तुम्हारी मदद करता हूँ।